हेलो दोस्तों, कंप्यूटर वर्ल्ड चैनल पे आपका स्वागत है। आज i3 सिस्टम असेंबल करके उसका प्राइस बताता हूँ। ये देखिए, आज ये 61 मदरबोर्ड है, आप देख सकते हैं। फ्रॉन्टेक का है ये 61 मदरबोर्ड। इस पे आपका लगेगा 4 GB रैम, DDR3। i3 का ये प्रोसेसर आएगा 3rd जनरेशन। ये हो गया आपका फ़ैन आ गया, मदरबोर्ड फ़ैन। इस पे लगेगा 500 GB का हार्ड डिस्क HDD, देख सकते हैं 500 GB। इसके बाद ये रहा इसका केशिंग, ये जेब्रॉनिक्स का है। ये मॉडल पे केशिंग आएगा, इस पे असेंबल होगा। ये रहा केसिंग। साथ में ये UPS है फ्रॉन्टेक का, देख सकते हैं 2561। ये है फ्रॉन्टेक का। के बाद साथ में इसके साथ एक आएगा कैनन का ये प्रिंटर 2570S। ये टोटल चीज़ आपको मात्र 14,000 रुपये में कंप्लीट पूरा सेट मिल जाएगा। साथ में आपको 19 इंची का डिस्प्ले मिलेगा, मॉनिटर। वो भी दिखा देता हूँ आप, ये देख सकते हैं। ये 19 इंच का मॉनिटर है, जेब्रॉनिक्स का, जेबस्टार का। ये साथ में मिलेगा। ये पूरे का पूरा सेटअप है 14,000 रुपये का मात्र। चलिए इसको आज असेंबल करके दिखाता हूँ और फुल वीडियो में बने रहें, स्टेप बाय स्टेप सब कुछ दिखाता हूँ। इसको असेंबल करते हैं। सबसे पहले मदरबोर्ड को निकालते हैं। ये देखिए, मदरबोर्ड में 2 आइटम दिया हुआ है। एक है आपका पैनल और एक है SATA केबल। चलिए अभी बॉक्स को साइड करते हैं, इसका काम अभी नहीं है हम लोग को। साइड मदरबोर्ड को निकालते हैं पैकेट से। सबसे पहले इसको प्रोसेसर लगाते हैं इस पर। ये पेन हो गया। ये देखिए प्रोसेसर बैठ गया है। इसको फिर जैसे लॉक खोले थे वैसे लगा देना है। इसके बाद ये रहा फ़ैन, मदरबोर्ड फ़ैन। इसको पहले लगाना है। ये देखिए फ़ैन हो गया। इसको यहाँ दिया हुआ है, ये 4 पॉइंट पे दिख रहे हुआ है, इसी पे सेट करना है। इसको आराम से बैठा देना है। इसको इजी तरीके से बैठा देना है, ये आराम से बैठ जाएगा। इस पर कुछ नहीं करना है ज़्यादा। इसको पुश कर देना है, पुश कर दीजिएगा, ये लॉक हो जाएगा। लॉक हो गया। लॉक होने के बाद इसको कनेक्शन दे दें यहाँ पे। इसका फैन का कनेक्शन है, डाल दें। अब रैम लगाते हैं इसमें। देख सकते हैं 4 GB का रैम लगा रहे हैं इसमें।
ये देखिए 4 GB का रैम लग चुका है इस पर। ये काम हो चुका है। अब इसको कैबिनेट पे कसना है। बस अब कैबिनेट लगा लाता हूँ, 1 सेकेंड वेट। ये देखिए कैबिनेट है। इसी पे असेंबल होगा अभी। चलिए कैबिनेट हो गया। कैबिनेट का ढक्कन खोल लें। इसके बाद इस पे ये देख सकते हैं ये ब्लैंक है पूरा। इस पे आपको एक यहाँ पे देखिए नट का ये दिया होगा पैकेट, कैबिनेट पे ही दिया हुआ होता है। इसको पहले खाली कर लें हम लोग कोई चीज़ नहीं। देखते हैं, थोड़ा क्लोज कर देते हैं जिससे आप लोग को अच्छे से दिखे। पहले ये सब में घाट को बैठाना है जिस पे नट कसाया जाएगा। तो पहले इसको बैठा दूँ। लिए बैठ गया है। अब इसको थोड़ा सा घुमा देते हैं जैसे आप लोग को क्लियर से दिखे। देखिए यहाँ पे SMPS लगेगा। ये देखिए SMPS है, इसको लगाते हैं। देखिए यहाँ पे 4 नट कसाएगा, 1 2 3 4 नट कसते हैं। ये SMPS पूरा अच्छे से कसा गया है। अब इस पे जो हम लोग के बोर्ड में ये पैनल लगा था, पैनल निकला था मदरबोर्ड के डब्बे से, इसको पहले लगाना है। देखिए बैठ चुका है पैनल। ये जो मदरबोर्ड को हम लोग लगाए थे इसको यहाँ पे सेट कर देना है। इसमें भी 4 स्क्रू फंसाएगा। इसको कसता हूँ। तो क्लोज कर देता हूँ जैसे दिखे आप लोग को प्रॉपर।
देखिए प्रॉपर तरीका से कसा गया है। अब इसका कनेक्शन करना है। ये एक यहाँ सेट हो चुका है। ये केबल यहाँ, एक यहाँ। ये बचा यूएसबी का साउंड का केबल है, इसको भी आप लगा दें। ये हो गया कंप्लीट। अब इस पर हार्ड डिस्क को सेट करते हैं। ये देखिए 500 GB का हार्ड डिस्क है, इसको सेट करते हैं। एक साटा केबल, इसका पहले पावर साटा केबल इसको डालते हैं। देखिए यहाँ पे इसको सेट कर देते हैं। यहाँ पे 4 नट कसाएगा इस पे भी। इस पे भी 4 नट कसते हैं इसमें। यहाँ पर भी दिया है हार्ड डिस्क लगाने के लिए, तो यहीं पे लगा देता हूँ। नीचे थोड़ा सा कंजेस्टेड हो रहा है। ये हो गया है कंप्लीट, सब कुछ लग चुका है इस पे। अब इसको टैग कर देते हैं, टैग से बांध देते हैं तार को, जो भी खड़ा हुआ एक्स्ट्रा तार बचा हुआ है, जिससे ये साफ सुथरा काम लगे।
और इधर उधर नहीं बिखरा हुआ रहे, एक जगह कर दें। हो गया ये कंप्लीट। अब इसका ढक्कन लगा दें। ये आपका CPU तैयार हो चुका है। अब इसमें विंडोज़ चढ़ा लें, जो भी विंडोज़ आपको चढ़ाना है। विंडोज़ मेरा ऑलरेडी इसमें 10 चढ़ा हुआ है ये हार्डिस्क पे। आप लोग विंडोज़ कैसे चढ़ाएं उसके लिए मेरा वीडियो पहले भी एक हम चढ़ा चुके हैं, देख सकते हैं इसमें विंडोज़ कैसे चढ़ाना है। बाकी ये आपका कंप्लीट हो गया पूरा सेटअप। देखिए ये हो गया आपका सिस्टम रेडी। ये सिस्टम हो गया आपका पूरा तैयार। अब इसको आप यूज़ करने के लिए हो चुका है। बाकी किन्हीं को भी ये सिस्टम वगैरह चाहिए हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। ये पूरा सिस्टम, प्रिंटर, UPS जो आप लोग को दिखाए थे वो पूरा 14,000 में ये पूरा सेटअप आ जाएगा। ये स्टूडेंट के लिए बेस्ट है, पढ़ने उड़ने के लिए भी बहुत अच्छा सिस्टम है। बाद आप इसमें वर्क वगैरह भी कर सकते हैं। i3 3rd जनरेशन है, तो इस पर आप वर्क वगैरह भी कर सकते हैं। आप इसमें और भी कुछ ऐड जैसे करना है NVMe SSD वगैरह, ये सब भी इसमें ऐड हो जाएगा ये मदरबोर्ड में। जो भी इस वीडियो में नए वगैरह हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसी तरह आपको नए नए वीडियो मिलते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।